हिकअप्स या हिचकी आना एक बहुत ही आम सी बात है बच्चों में, लेकिन एज अ न्यू मॉम कभी कभार ये काफी वरीसम हो जाता है। अगर मैं अपनी बात कहूँ तो मुझे भी बहुत टेंशन होती थी जब मेरे बच्चे हिचकी लेते थे ऐसे कंटिन्यूअस फॉर 5 to 7 मिनट्स, और खासकर इसलिए क्योंकि जब खुद को हिचकी आती है तो कितनी अनकंफर्टेबल सी फील होती है, तो ये लगता था कि बच्चे को कितना मुश्किल लग रहा होगा। तो अगर आप भी वरीड हैं इस बारे में तो चलिए जानते हैं कि हिकअप्स या हिचकी बच्चों में क्यों आते हैं इतनी ज्यादा, और ऐसा क्या कर सकते हैं हम जिससे इसकी संभावना कम हो जाए। हिचकी आना 1 वर्ष से कम उम्र के बेबीज में काफी सामान्य सी बात है, और इसकी वजह होती है डायफ्राम मसल का क्विकली कॉन्ट्रैक्ट होना और फिर आपके वोकल कॉर्ड्स का क्विकली बंद होना, और इसी रैपिड क्लोजिंग ऑफ वोकल कॉर्ड्स की वजह से आपको हिचकी की आवाज सुनाई देती है। मजेदार बात और राहत देने वाली बात भी ये है कि जिस तरीके से हिचकी हम बड़ों को परेशान करती है, बच्चे यूजुअली इससे बिल्कुल बॉदर्ड नहीं होते। इनफैक्ट बहुत सारे बच्चे तो हिचकी के दौरान आराम से सो रहे होते हैं और रेयरली ही उनके ब्रीदिंग पे इसका कोई असर पड़ता है। 2019 के एक रिसर्च ने तो ये भी इशारा किया है कि हिकअप्स या हिचकी आना बच्चे के ब्रीदिंग और ब्रेन के डेवलपमेंट के लिए आवश्यक होता है। जन्म से पहले भी आपके गर्भाशय में रहते वक्त आपका बेबी जब ज्यादा एमनियोटिक फ्लूइड निगल जाता है, उस वक्त भी उसे हिचकी आती है। तो ये एक ऐसी प्रक्रिया है जो जन्म से पहले ही स्टार्ट हो जाती है, और जन्म के बाद अक्सर ओवर फीडिंग या ज्यादा दूध पी लेना सबसे बड़ी वजह होती है इस हिचकी के आने की। अधिक स्तनपान या भोजन की वजह से डायफ्राम का एक सडन संकुचन हो जाता है या कॉन्ट्रैक्शन हो जाता है, और ये हिचकी का एक कारण होता है। इसके अलावा जो बेबीज बॉटल फीड करते हैं वो यूजुअली दूध के साथ बहुत सारा एयर गल्प इन कर जाते हैं, बहुत सारा हवा अंदर ले लेते हैं, और इस अतिरिक्त हवा के प्रवाह की वजह से डायफ्राम स्टिमुलेट होता है, कॉन्ट्रैक्ट होता है, और इसकी वजह से फिर हिचकी आती है। इसके अलावा पोल्यूशन की वजह से भी या फिर वातावरण में जो धूल प्रदूषण वगैरह है, इसकी वजह से बच्चे को खांसी हो सकती है, और अगर ये खांसी ना रुके, कंटिन्यूअस ज्यादा देर के लिए होती रहे, इसकी वजह से भी जो डायफ्राम मसल है वो स्टिमुलेट या कॉन्ट्रैक्ट हो सकता है और आगे हिचकी आ सकती है। कभी कभार कुछ गर्म भोजन खिलाने के बाद तुरंत ही अगर आप ठंडा पानी पिला दे बच्चे को, तो इस टेम्परेचर इम्बैलेंस की वजह से भी या फिर सडन बदला हुआ टेम्परेचर की वजह से भी डायफ्राम का कॉन्ट्रैक्शन हो सकता है और हिचकी आती है बच्चों को। गैस्ट्रोइसोफेजियल रिफ्लक्स के बारे में मैंने ऑलरेडी एक वीडियो में बताया हुआ है, आप उसे काइंडली चेक करें। इस परिस्थिति में क्या होता है, भोजन का एक उल्टे डायरेक्शन में मूवमेंट होता है टुवर्ड्स द इसोफेजियस, और इसकी वजह से भी डायफ्राम कभी कभार सडनली कॉन्ट्रैक्ट होता है और हिचकी का कारण बन सकता है। वैसे अगर बच्चे को हिचकी आ रही हो तो इसका मतलब ये नहीं कि उसे गैस्ट्रोइसोफेजियल रिफ्लक्स का इश्यू है, लेकिन अगर कंटिन्यूअस हिकअप्स या हिचकी के साथ बच्चा रोए जा रहा है, काफी रेस्टलेस है, क्रैंकी है, या उसके मुंह से अधिक थूक निकल रहा है, तो आपको अपने पीडियाट्रिशियन को एज सुन एज पॉसिबल कांटेक्ट करना चाहिए। इसके अलावा कुछ मेडिकल रीजंस हो सकते हैं, जैसे एस्थमा या एलर्जी, उसकी वजह से भी बेबी को हिचकी आ सकता है। तो अगर लॉन्ग ड्यूरेशन के लिए बेबी को हिचकी आ रहा हो तो मेक इट श्योर आप अपने पीडियाट्रिशियन से जरूर कंसल्ट करें। आमतौर पर हिचकी अपने आप बंद हो ही जाता है। अगर आपका बेबी अनकंफर्टेबल नहीं है तो अराउंड 7 to 10 मिनट्स तक अगर उसे हिचकी आ रही है तो आप बस उसे नजरअंदाज कर दीजिए, वो थोड़ी देर में अपने आप बंद हो ही जाएगा। लेकिन अगर कई घंटों तक या कई दिनों तक ये हिचकी आए जा रही है तो फिर आपको अपने डॉक्टर से जरूर परामर्श लेनी चाहिए। फीडिंग के वक्त अगर हिचकी आए बच्चे को तो फीडिंग को वहीं रोकें और बच्चे को बर्प कराएं। बर्प कराने का सही तरीका मैंने अपने प्रीवियसली पब्लिश्ड वीडियो में बताया हुआ है, आप उसे चेक करके देख सकते हैं। अमेरिकन एकेडमी ऑफ पीडियाट्रिक्स के अनुसार अगर आप बच्चे को बॉटल फीड कर रहे हैं तो बीच में एक बार उसे बर्पिंग जरूर करवाएं, और एक बार फीडिंग खत्म हो जाए तो उसके बाद फिर से बर्पिंग करवाएं।
वहीं अगर स्तनपान की बात करें तो जब आप अपने बेबी को एक से दूसरे ब्रेस्ट में स्विच ओवर करवा रही हैं, उस वक्त एक बार उसे बर्प जरूर करवाएं और आफ्टर फीडिंग तो आपको बर्प करवाना ही है। लेकिन अगर बिना फीडिंग के ही बच्चे को हिचकी आ रही है तो आप उस वक्त उसे एक पैसिफायर दे सकती हैं। माना जाता है कि पैसिफायर के लेने से बच्चे के जो डायफ्राम मसल है उसका एक रिलैक्सेशन होता है और इससे हिचकी बंद हो सकती है। इसके अलावा ये भी माना जाता है कि अगर हम बच्चे के अटेंशन को डाइवर्ट करें, उसे किसी क्रियाशील गतिविधि में इन्वॉल्व करें या फिर उसका ध्यान किसी और केंद्रित कर पाए तो भी हिचकी रुकती है। वैसे इसका साइंटिफिक एविडेंस बहुत ज़्यादा नहीं है। कुछ लोग ग्राइप वाटर भी पिलाते हैं अपने बच्चे को, बट पर्सनली मैं ये रेकमेंड नहीं करूंगी क्योंकि मैंने कभी अपने बच्चों को ग्राइप वाटर नहीं दिया है। अगर आप देना चाहते हैं तो पीडियाट्रिशियन से कंसल्ट जरूर करें। इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि बच्चे को हिचकी कम से कम आए, आप इसे बिल्कुल रोक तो नहीं सकते क्योंकि 1 साल की उम्र तक हिचकी आना एक नॉर्मल प्रोसेस है, वो आएगी ही, बट ये कम आए, इसकी संभावना कम हो, इसके लिए आप रेगुलर इंटरवल्स में अपने बेबी को जरूर फीड करवाएं। कोशिश करें स्मॉल अमाउंट्स में फ्रीक्वेंट इंटरवल्स में फीड करवाने की, क्योंकि अगर बच्चे को ज्यादा भूख लग जाए और वो रो रहा हो तब आप फीडिंग करवाती हैं तो वो फीड के साथ काफी एयर भी गल्प इन कर जाता है, जो कि हिचकी का एक रीजन बन सकता है। ओवर फीडिंग भी एक रीजन होता है हिचकी का, इसीलिए आपको फ्रीक्वेंट फीडिंग्स करने हैं, लेकिन स्मॉल फीडिंग्स करनी है। जिन बेबीज को ज्यादा हिचकी आते हैं, कोशिश करें कि उनको आप थोड़े प्रॉपर पोजीशन में बॉटल फीड या ब्रेस्ट फीड करवाएं और उसके बाद उनको डकार जरूर दिलवाएं, बर्पिंग जरूर करवाएं और उनको एक अपराइट पोजीशन में 20 to 30 मिनट्स रखें आफ्टर फीडिंग। कोई बाउंसी मूवमेंट या उछल कूद वाले मूवमेंट आफ्टर फीडिंग ना करवाएं। और मेरी गुजारिश है आप सबसे कि रैंडम इंटरनेट सर्च में मिलने वाले बहुत सारे उपाय, घरेलू उपाय जिसे कहते हैं टू स्टॉप दिस हिकअप्स इन केस ऑफ चिल्ड्रन बिलो 1 year of age, उसको काइंडली ना अपनाएं। यू कैन एंड अप डूइंग मोर हार्म देन गुड। तो एज लॉन्ग एज आपका बेबी हिकअप्स के साथ वॉमिट नहीं कर रहा है, अनकंफर्टेबल नहीं है और अभी उसकी एज 1 साल से कम है, तो निश्चिंत रहे, ये एक बहुत ही आम सी नॉर्मल सी बात है। 1 साल के बाद अपने आप ये हिचकी की जो फ्रिक्वेंसी है वो कम हो जाएगी और जैसे हम एडल्ट्स को कभी कभार ये हिचकी आती है वैसे ही उनको कभी कभार बस ये हिचकी आएगी। लेकिन अगर 1 साल के बाद भी ये हिचकी कंटिन्यूअसली रेगुलर इंटरवल्स में फ्रीक्वेंटली आती रहे, आपको लग रहा है कि इसकी फ्रीक्वेंसी ज़्यादा है, साथ ही आप देखती हैं कि आपका बच्चा अनकंफर्टेबल या क्रैंकी है, उसके सोने में, खाने में या फीडिंग करने में ये एक बाधा डाल रहा है, तो आपको अपने डॉक्टर से तुरंत ही कांटेक्ट करना चाहिए। आई होप इस वीडियो से नए पेरेंट्स को कुछ इंसाइट मिला होगा हिकअप्स के बारे में कि कब उन्हें चिंतित होना चाहिए और कब नहीं। ऐसे ही पेरेंटिंग, प्रेगनेंसी, ट्विन मोमेंट्स एंड फिटनेस रिलेटेड वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और लाइक, शेयर एंड कमेंट जरूर करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो। सी यू सून। टिल देन टेक केयर।